डॉक्टर साहब, फरवरी का महीना चल रहा है और गर्मी आने वाली है। और इस समय जो आपके यहाँ डॉक्टर साहब, फरवरी का महीना चल रहा है और गर्मी आने वाली है। और इस समय जो आपके यहाँ मरीजों की जो संख्या बढ़ रही है, उसका कारण क्या है? और ये जो बीमारियां हैं उसके बारे में थोड़ा ज़रा आप जानकारी दें। नहीं, ये बदलता मौसम है और लोग थोड़े लापरवाह हो जाते हैं उसमें। गर्मी सर्दी का असर हो जाता है, तो उसकी वजह से लोगों को खांसी जुकाम बुखार जो है ज़्यादा हो रहा है लोगों को, तो उसी वजह से लोग आ रहे हैं ज़्यादा। तो ज़्यादातर मरीज़ खांसी जुकाम बुखार के इस समय बहुत मरीज़ आ रहे हैं यहाँ पे, तो इसलिए मरीज़ थोड़ी सी होती है, थोड़ी सावधानी बरतेंगे, थोड़ी दवाई लेंगे, ठीक हो जाएंगे। अच्छा, आप जो आज आपने कितने मरीजों को अभी तक देख लिया है? लगभग 50-51 मरीज देखे जा चुके हैं। अभी और मरीज आने की संभावना? अभी तो बहुत मरीज आएंगे रोज, लगभग कल हमने शायद 100 कुछ मरीज देखे हैं, तो अभी तो मरीज आएंगे, बहुत मरीज आएंगे। 100 से ज़्यादा 125 से ज़्यादा मरीज कल देखे हैं, परसों भी देखे हैं मरीज। कृपया हमारे YouTube चैनल को लाइक व सब्सक्राइब करें। बेल आइकॉन दबाएं। ताज़ा खबरों के लिए हमसे जुड़े रहें।